Hello student, good morning. Welcome back to the world of mathematics. You are watching my YouTube channel Mahendra Sangani. Math is everywhere. Okay students, so this is my first lecture in which we'll study fundamental concept and basic formula of mathematics. See, I have uploaded two videos in which I have given you the basic knowledge about mathematics and the syllabus of mathematics for the 11th standard. So this is first lecture in which we'll study the formula or conceptual formula or fundamental concept, I can say, which you can use in 11th and 12th standard. And these formulas, or I can say these concepts, are very, very, very useful to you. And how we have got and how we will apply in 11th and 12th standard, that we need to discuss today. So the first note, let me start with the first note. Okay students, दूसरी एक बात, the second thing is what, here whatever we are writing over, I am writing over here, you should have to write in your fab book so that you can make note and in a sequence. So and this note will definitely help you in whole 11th and 12th standard whenever you stuck with any problematic situation. So I am advising you to make perfect fair notes. And each and every point you should have to write in your fair book or new book. Okay, so let's start with the note one. Method of solving quadratic equation. Okay, method of solving quadratic equation. Okay, yes, definitely in 10th standard you have studied this. I know that. In 10th standard you have studied how to solve quadratic equations, but here I am giving you some hint as well as some shortcut techniques. Why? Because in 11th and 12th standard definitely you do not have that much of time to solve quadratic equation in long way. Okay, well, in 10th standard you have studied by two way, that is, one is Sridharacharya method, that is minus b plus or minus root d by 2a, and another is direct method. I can write here. See, first of all, quadratic equation is something like this. You have solved it by two way. It is one of its direct method in which you have found direct factor, and another is Sridharacharya method in which you have found x is minus b plus or minus root d by 2a. Okay, but definitely these both methods are useful. This Sridharacharya method, that is x equal to minus b plus or minus root d by 2a, is very useful whenever the equation is somewhat composite. We can't find direct factors over there. Agar humko direct factor nahi mil pa rahe hai, definitely we'll have to use this Sridharacharya method. But if we can find direct factor, then we will obviously follow this direct method. Now in direct method I have one more extra shortcut techniques. So let me first introduce you to some examples. 3x square minus 10x plus 8 equal to 0. Suppose this is the example and for which I need to factorize and I want to find x, value of x, solution of x. So that is why I want to find value of x. So in 10th standard, definitely what we are following, we will see that as summation or subtraction is 10 and these two will multiply, that is 8 into 3, that is 4. So what I need to find, I need to multiply this 8 into 3, that is 24, and I need to divide this 24 into two parts. मुझे 24 को दो part में divide करना है ताकि उसका summation subtraction minus 10 आ जाए, definitely, और multiplication 24 आ जाए. Okay, so we have many things. अगर सोचे तो 12 to the 24 हो सकता है. Yes, 12 to the 24 and 12 minus 2, is it so? 12 एक रहेगा और एक माइनस टू रहेगा तो माइनस दस आ जाएगा, नहीं, ये तो प्लस टेन आएगा. ओके ठीक है, ये नहीं आएगा, ठीक है चलो. फिर माइनस ट्वेल्व एंड प्लस टू रखेंगे तो यस माइनस टेन आ गया. तो ये हो सकता है, दिस इज पॉसिबल, बट द सिचुएशन इज ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन प्लस 24 आना चाहिए, है ना, ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन प्लस 24 आना चाहिए. है क्या मल्टीप्लीकेशन प्लस 24 नहीं है. ओके, सो दैट्स व्हाई दिस इज ऑल्सो नॉट पॉसिबल. नाउ लेट अस थिंक सम अदर, 12 टू द 24 हो सकता है, वैसे 6 4 जा भी 24 हो सकता है
है ना, 6 एंड 4। अगर मैं दोनों को डायरेक्टली ऐड कर दूं, 6 एंड 4 दोनों को प्लस में ऐड कर दूं डायरेक्टली प्लस लेके, तो मुझे +10 मिलेगा। यस, मिला क्या? नहीं, यहां पे तो -10 है। सो अगेन 6 एंड 4 इज नॉट पॉसिबल। लेट मी टेक -6 एंड -4, उसका आंसर क्या आएगा? -10। यस, -10 इज पॉसिबल। यस, मिडल में -10 है, इट इज पॉसिबल। एंड मल्टीप्लीकेशन इज +24 है क्या? यस, मल्टीप्लीकेशन इज ऑल्सो +24। नाउ आई कैन से माई टू फैक्टर इज -6 एंड -4। सो ये तो मैंने थोड़ा डिटेल में समझाने की कोशिश की। डेफिनेटली ये सब चीजें आप तो आराम से तुरंत 1-2 सेकंड में सोच के बना सकते हो। इसलिए मैंने बताया कि किसी किसी स्टूडेंट को मे बी अभी भी और डाउट हो सकते हैं ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने में। और अगर 11th स्टैंडर्ड में जा रहे हो तो फिर ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो बार बार आएगा ही। सो यू हैव टू अंडरस्टैंड, यू हैव टू मेक क्लियर कंसेप्ट इन दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और आई कैन से सॉल्यूशन ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। सो व्हाट आई एम डूइंग, -6x -4x, ओके, वी हैव -6 एंड -4, दिस टू फैक्टर्स आर देयर, ओके, -6 एंड -4। So I just need to divide -10 into -6 and -4 +80, ठीक है, equal to 0. Now I just need to take common term from these two and common term from these two. So what I get, 3x is common, I get x -2, -2 into x -2 equal to 0. So x equal to 2, or I can say, और आगे मैं थोड़ा एक आध कैलकुलेशन और लिख लूँ ताकि आपको समझ में आए। x -2 into 3x -2 equal to 0, then I can write x equal to 2 and x equal to 2/3, okay? So this is what the method by which we can solve this quadratic equation in 10th standard. Definitely in 11th standard, 11th onwards, what you are following, after 11th, in 11th onwards, मतलब 11th में आने के बाद आप ये फॉलो करोगे, जैसे इक्वेशन है 3x² - 10x + 8 = 0। व्हाट वी हैव गॉट एज अ फैक्टर, आई हैव गॉट -6 एंड -4, है ना, ये दोनों मिल गए हमको, तो बस डायरेक्टली उसको ही लिख दो, x -6 एंड x -4, तुरंत आंख बंद करके लिख दो भाई। अब कोई बोलेगा सर ये तो, इससे हमको जो आंसर मिलेगा ना वो तो x = 6 एंड x = 4 मिल रहा है, वो तो यहाँ पे मैच नहीं हो पा रहा है। तो मैं बोलूंगा चलो ठीक है, आपकी बात तो सही है कि ये मैच नहीं हो पा रहा है, बट हाँ इसमें और चीजें करनी बाकी है। वो क्या है, जब भी आप x² का कुछ भी कोफिशियंट आ जाए, जब भी आपके पास x² का कोई कोफिशियंट आ जाए, ठीक है, और उस तरह के इक्वेशन में अगर डायरेक्टली स्प्लिट कर रहे हो, ठीक है, वेन एवर x² हैविंग समवट कोफिशियंट None other than one के सिवा कोई भी दूसरा कॉन्स्टेंट है, एंड आप अगर डायरेक्टली उसको स्प्लिट कर रहे हो, तो आपको एक चीज ध्यान में रखनी है, वो है उसी को आपको डिवाइड करना है इसके नीचे, ठीक है, उसको आपको डिवाइड करके देख लेना है। चलो ठीक है, तो मैंने डिवाइड कर दिया। नाउ व्हाट आई विल सी, मुझे x की क्या वैल्यू मिल गई, x -2 एंड x -4/3 = 0, ठीक है ना। सो आपको दिख रहा है, देखो x = 2 and x = 4/3। As you can see, it is quite simple. We don't need to calculate it. हमको ऐसे तरह से factorize करने के बाद ऐसे split करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऐसे अलग अलग से common निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। If you have this technique, क्या करना है? Simply उसके जो दो नंबर आए, वही दो नंबर को x के बाजू में रख देना है, x -6, x -4, एंड अगर x² का coefficient अगर कुछ भी आ जाए तो उसको डिवाइड कर देना है, ठीक है। हाँ, मैं भी अपने 10th में ऐसे डायरेक्टली डिवाइड किया होगा, बट आपने वहां पे ऐसा, आपको मतलब टीचर ने ऐसा समझाया होगा कि x² का कोफिशियंट कुछ नहीं है, मतलब 1 है, तो ही आप डिवाइड कर सकते हो ऐसे डायरेक्टली। अगर x² का कोफिशियंट कुछ है तो आप डायरेक्टली डिवाइड नहीं कर सकते, यू शुड हैव टू फॉलो दिस टेक्निक। बट नो, आप 11 से डायरेक्टली सभी तरह के क्वेश्चन में कर सकते हो, मतलब x² का कोफिशिएंट 1 है तो भी आप डायरेक्ट डिवाइड कर सकते हो, जो आपने 10th में सीखा होगा मे भी। और अगर आपके पास x² का कोफिशिएंट कुछ भी है और आपको अगर डायरेक्टली डिवाइड करना है दो फैक्टर में यूजिंग दिस टू, देन डेफिनेटली यू हैव मेथड, दिस इज व्हाट द शॉर्टकट मेथड। एंड आई थिंक यू डोंट नीड टू शो एग्जैक्ट मेथड इन 11th स्टैंडर्ड एंड 12th स्टैंडर्ड। 11th 12th में आपको एग्जैक्ट मेथड दिखाने की जरूरत नहीं है। उसका रीजन है, इसके कोई मार्क्स, इसके स्टेप के कोई इतने मार्क्स नहीं है कि
कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करके दिखाओ। वैसे टेंथ में इतने उसके भी मार्क्स थे कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करो, एक दो तीन चार स्टेप, व्हाटएवर स्टेप है उसके बेस से उसके मार्क्स मिलते थे। बट आफ्टर इलेवंथ यू विल नॉट गेट एनी मार्क्स फ्रॉम द स्टेप फॉर दिस एनी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ओके, सो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और एक एग्जाम्पल दे देता हूँ, चलो मैं से वही इक्वेशन रख देता हूँ, चलो मैं थोड़ा बहुत चेंज कर लेता हूँ। थ्री एक्स स्क्वायर माइनस टेन एक्स से मैंने क्या रखा था, प्लस एट रखा था ना, हाँ लेट्स से माइनस एट, चलो माइनस एट है, ठीक है ना। अगेन आप देख सकते हो ये दोनों का जो मल्टीप्लीकेशन है वो क्या है, माइनस 24। आपने नोटिस क्या किया भाई, आगे इस ये वाले इक्वेशन में मल्टीप्लीकेशन प्लस 24 आया था, इसलिए मैंने मल्टीप्लीकेशन प्लस 24 आए एंड वो दोनों का समेशन माइनस 10 आए, इस तरह से मुझे फैक्टराइज करने थे दो पार्ट में 24 को। कौन सा मल्टीप्लीकेशन शुड बी मल्टीप्लीकेशन शुड बी 24 एंड समेशन शुड बी माइनस 10। ये सब चीजें देख के मैंने इसको डिवाइड किया था। तो वही चीज में अगर यहां पे सोचू कि मल्टीप्लीकेशन शुड बी 24, मल्टीप्लीकेशन 24 होना चाहिए, ठीक है, सॉरी माइनस 24 होना चाहिए एंड समेशन में जो भी दो पार्ट करो उसका समेशन क्या आना चाहिए, माइनस 10, उसका समेशन आना चाहिए माइनस 10, ठीक है। सो लेट्स डिवाइड दिस टू, ओके 24 है तो 12 टू हो पॉसिबल हो सकता है, 12 टू से नहीं, चलो 64 पहले देख लेता हूं या फिर 12 टू ही देख ले, चलो 12 टू देख लेते, 12 एंड 2 क्या करे, 12 माइनस 2, अगर 12 2 रख दिया तो 12 प्लस 2 दैट इज 14, समेशन 14 है नहीं, तो क्या चेंज करूं मैं, चलो मैं अगर यहां पे माइनस रख देता हूं तो क्या होगा, 12 माइनस 2 प्लस 10, प्लस 10 आएगा क्या, नहीं समेशन तो माइनस 10 है, तो मैं यहां पे चेंज करता हूं, इसको नेगेटिव रखता हूं, इसको पॉजिटिव रखता हूं, अब माइनस 10 आ रहा है समेशन क्या, यस समेशन इज माइनस 10, मल्टीप्लीकेशन माइनस 24 आ रहा है, देखो हाँ आ रहा है, मतलब यही हमारे दो फैक्टर हो गए माइनस 12 एंड प्लस 2। So if I am following, मैं अगर इसको 11th की मेथड से कर रहा हूं तो मैं क्या करूंगा, डायरेक्टली इसको लिख दूंगा x माइनस 12 एक्स प्लस 2 इक्वल टू 0, और मैं क्या करूंगा x कर का जो भी कॉफिशियंट है यहां पे उसको डिवाइड कर दूंगा, ठीक है चलो डिवाइड कर दिया। नाउ वट एवर आंसर आई गेट x इज इक्वल टू, अगर इसको उस तरफ ले गया तो x इक्वल टू 4 एंड x इक्वल टू माइनस 2 बाय 3। So this is what the method, shortcut method by which you can get answer easily with very less time. Clear? So this is what the note 1 and let's start with the note 2. Note 2 से start करते हैं। ये जो जो method मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये सभी method में जो जो shortcut है जो चीजें concept based है, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो वापस एक बार देखो, दूसरी बार देखो, तीसरी बार देखो, definitely will find some मेजर चेंज इन योर डेफिनेटली इन योर माइंड, बिकॉज पहली बार में समझ में अगर नहीं आ रहे तो दूसरी बार में देख सकते हो, क्योंकि वही चीज को अगर दो या तीन बार देखोगे डेफिनेटली यू विल स्टडी, यू विल लर्न ऑल दिस थिंग्स, है ना। और कंसेप्चुअली देखना है ताकि आपको एग्जैक्ट पता चले, एक चीज को हर बार 10 बार 15 बार पढ़ोगे तो आपको वही जो चीज लिखी है ना वो समझ में आएगी, बट वही चीज को अगर 15 बार पढ़ोगे, अगर कोई सर पढ़ा रहा है उस वीडियो को देख के, आप अगर उसकी पढ़ाई कर रहे हो और अगर उसको बराबर से समझ रहे हो देन डेफिनेटली पहली बार में समझ में नहीं आ रहे तो दूसरी बार में समझ में आ ही जाएगा, अगर उसमें भी नहीं आ रहा तो तीसरी बार में डेफिनेटली विल फाइंड समवट हिंट इन योर माइंड। तो एक बार नहीं हो रहा है दूसरी बार करो, दूसरी बार नहीं हो रहा है तीसरी बार करो, इफ यू कीप ट्राइंग दिस मेथड डेफिनेटली यू विल फाइंड एट वन पॉइंट यू विल फाइंड दैट दिस इज वेरी इजी। ये तो बहुत ही इजी था टेंथ में, तो मेरे ख्याल से कितना टफ होता था और मैं ये इसी में बस अटका पड़ा था, तो ऐसा नहीं है, बहुत ही इजी चीज है और आपको आराम से आ जाएगी, ठीक है। सो लेट्स हैव नोट टू, मेथड ऑफ मेकिंग परफेक्ट स्क्वायर, ठीक है। अब ये भी आपने मेरे ख्याल से 10th या 9th में पढ़ लिया होगा फॉर क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल। यहां पे कोई इक्वेशन नहीं ले रहा हूं क्योंकि इक्वेशन लेने में कोई फायदा नहीं है, इक्वेशन का परफेक्ट स्क्वायर बनाने का कोई फायदा है नहीं, अगर मैं क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल ले रहा हूं तो कुछ फायदा होगा। चलो
say p of x is equal to a x square plus b x plus c, ये कोई quadratic polynomial है और उसका मुझे perfect square बनाना है, ठीक है, perfect square, okay. Till now what we have, हम अगर perfect square बनाना चाहते थे तो क्या करते थे, last term का formula बनाते थे, which is say middle term square divided by 4 into first term. तो मैं एक method ऐसी बताऊंगा जो 10th या 9th में आप लोग follow कर रहे हो, और एक मेथड मैं अपने हिसाब से शॉर्टकट के हिसाब से बताऊंगा, क्योंकि 11th एंड 12th में आप वो शॉर्टकट यूज कर सकते हो, वेदर इट इज गुजरात बोर्ड, एनसीईआरटी और जेडब्ल्यूई और जेडब्ल्यूई एडवांस, है ना, क्योंकि जेडब्ल्यूई एंड जेडब्ल्यूई एडवांस में तो स्पेशली आपको जितनी शॉर्टकट पता ज्यादा पता है उतना टाइम कम लगेगा उसको सोल्व करने में, एंड डेफिनेटली यू डोंट नीड टू सो एनी मेथड इन गुजरात बोर्ड ऑल्सो टू मेक परफेक्ट स्क्वायर, सो यू कैन यूज दिस मेथड इन गुजरात बोर्ड ऑल्सो. ओके, सो लेट्स हैव परफेक्ट स्क्वायर फॉर एन एग्जाम्पल्स. कुछ भी ले सकते हो, चलो मैं एक ले लेता हूँ, एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स प्लस से थ्री, ठीक है, ये चलो ये पी ऑफ एक्स है, मुझे इसको परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, तो क्या कर सकता हूँ मैं सोचूंगा चलो लास्ट टर्म का फॉर्मूला क्या है, ठीक है, लास्ट टर्म, तो मैं लास्ट टर्म अगर बनाता हूँ तो मिडल टर्म का स्क्वायर, मिडल टर्म क्या है इसमें फोर, तो फोर का स्क्वायर, ठीक है, 4 square divided by 4 into first term. First term में क्या है? बस 1 लिख सकते हो. यहाँ पे अगर कोई बोलेगा बंदा सर ये 4x middle term में तो 4x है तो मैं 4x लिख दूँ चलेगा क्या? तो हाँ वो भी चलेगा. मतलब कोई बंदा बोलेगा 4x whole square ऐसा लिख के फिर नीचे middle 4 into first term में x square लिख दूँगा तो चलेगा क्या? तो बोलूँगा हाँ ये भी problem नहीं है. या फिर अगर आपको x वाली चीज देखनी ही नहीं है तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, coefficient को ही लिखो, सिर्फ middle term में सिर्फ coefficient लिख दिया उसका square किया एंड डिनोमिनेटर में 4 इनटू फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म में भी कोफिशिएंट ही लिखा. सी आप देख सकते हो ये दोनों का आंसर सिमिलर ही है ना, क्योंकि यहां पे x स्क्वायर क्रिएट होगा वही x स्क्वायर यहां पे डिवाइड होके कैंसिल हो जाएगा, सो यू विल फाइंड एट बोथ द प्लेस यू विल फाइंड सिमिलर आंसर. नाउ इफ यू डिवाइड दिस 4 स्क्वायर बाय 4 यू विल फाइंड 4, सो लास्ट टर्म इज 4. तो हम क्या करते थे, p ऑफ x में लास्ट टर्म ऐड करते थे और सबट्रैक्ट कर देते थे, है ना, तो प्लस मैंने ऐड किया और 4 को मैंने सबट्रैक्ट कर दिया, ठीक है, क्या किया मैंने 4 को ऐड किया और 4 को सबट्रैक्ट किया, कर सकता हूं ना मैं, क्योंकि 4 ऐड करने के और सबट्रैक्ट करने के बाद वो तो कुछ भी नहीं रहेगा, जीरो रह जाएगा, देन अगेन आई कैन गेट माय ओन इक्वेशन, जो भी मेरा दूसरा पहला वाला इक्वेशन था वापस मिल जाता है. तो 4 ऐड करने से और 4 सबट्रैक्ट करने में इक्वेशन में कोई ज्यादा चेंज, कोई कुछ भी चेंज नहीं आ रहा है, इट इज 100% प्योर, है ना, जो पहले था वही है, बस मैंने ये सिंप्लीफिकेशन के लिए 4 ऐड किया और सब 4 सबट्रैक्ट किया. अब आगे ये जो 4 है ना, उसके बाद ये 4 बनने के बाद ये जो दिख रहा है अभी x square plus 4x plus 4, ये perfectly square term है x plus 2 whole square का, बस उसको कैसे सोचो, तो आप यहाँ पे हमेशा ही perfect square आ जाता है, वो तो पक्का है, बराबर, ये last term use करने के बाद ये perfect square वाला ही बन जाता है. तो अब यहां से कोई बंदा बोलेगा सर उल्टा उल्टे मतलब उल्टी गंगा तो जा नहीं रही है हमको, उल्टा पता नहीं चल रहा है कैसे करना है, तो आप एक काम करो, ये पहले वाला टर्म जो है ना, पहला वाला टर्म उसका स्क्वायर रूट ले लो, मतलब इसका एक्स स्क्वायर का एक्स बना दो, ठीक है बना दिया, फिर ये 4 का 2 बना दो, ठीक है बना दिया, फिर अगर मिडिल टर्म पॉजिटिव है, अगर मिडिल टर्म पॉजिटिव है तो यहां पे पॉजिटिव लो, बस हो गया, यही करना है आपको, ठीक है. अब बस माइनस 4 प्लस 3 कितना हो गया, माइनस 1, सो दिस इज व्हाट द आंसर ऑफ पी ऑफ एक्स, क्लियर, यही आंसर है. अब 11th के बाद हम इसी टेक्निक को कैसे, मतलब 11th एंड 12th में हम इसी टेक्निक को शॉर्टकट से कैसे कर सकते हैं, चलो p of x equal to वही इक्वेशन ले लिया, x square plus 4x then plus 3 I think, okay, हाँ. So what I will do, मैं पहले से ही ये वाला बना लेता हूँ, ये वाला इक्वेशन में ये या फिर ये वाला इक्वेशन पहले से ही बना सकता हूँ, I don't need to find last term as well as the simplification step, okay, I'll directly create perfect square term by this method, by this hint. मैं सबसे पहले इसका स्क्वायर रूट ले लेता हूं, इसका स्क्वायर रूट हो गया x, ठीक है, फिर मैं ये जो मिडिल वाला टर्म है ना, ये मिडिल वाला टर्म, ये वाला, ठीक है, ये वाला टर्म, उसका मैं हमेशा हाफ लूंगा, क्या करूंगा, हाफ, तो 4 का हाफ हो गया 2, ठीक है. अब ये जो मिडिल वाला टर्म अगर पॉजिटिव है तो मैं यहां पे पॉजिटिव रख दूंगा, फिर स्क्वायर हो गया, तो आप देख सकते हो ये जो पुराना x plus 2 होल स्क्वायर है ना, वही बन गया यहां पे. कोई बोलेगा ये तो मैजिक जैसा लग रहा है, सभी में होगा क्या, यस, इट इज अप्लाइड फॉर एवरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, सभी क्वाड्रेटिक इक्वेशन में ये पॉसिबल है, सो डोंट वरी अबाउट दैट, यू कैन इजिली यूज दिस मेथड, यू कैन इजिली यूज दिस हिंट इन एवरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन टू मेक इट परफेक्ट स्क्वायर,
ओके नाउ उसके बाद अब क्या करना, ये माइनस वन यहां पे है तो यहां पे माइनस वन भी लाना पड़ेगा ना, वो कैसे आएगा? तो बस हिंट वाइज देखते जाओ कैसे करना है। सबसे पहले मैंने क्या किया, एक्स का एक्स कर दिया एंड फोर का टू कर दिया, ठीक है। फिर जो जो है चीजें वापस लिखते जा रहा हूं, यहां पहला स्टेप हो गया, दूसरा स्टेप हो गया। अब तीन तीन को मैं एज इट इज लिख दूंगा, थ्री को एज इट इज लिख दूंगा और इसका स्क्वायर में यहां पे सब्ट्रैक्ट करूंगा। क्या करूंगा? सब्ट्रैक्ट। ओके बस ये याद रखो कि कैसे करना है। अगर इसके समझने जाओगे तो वैसे आगे वाली टेक्निक है, वही चीज है। यहाँ पे फोर क्यों सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं? क्योंकि फोर सब्ट्रैक्ट करना ही है। अगर फोर सब्ट्रैक्ट नहीं किया तो ये परफेक्ट, ये फोर एड नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे ये वाली चीज है ना, ये वाली चीज हमने डायरेक्ट कर दी है। हमने फोर एड किया एंड फोर सब्ट्रैक्ट किया, तो फोर एड करने के बाद जो चीज बनने वाली ना, उन्होंने पहले ही बना दी थी। फोर मैंने यहाँ पे फोर एड किया और फोर सब्ट्रैक्ट किया, और फोर एड करने के बाद मुझे जो परफेक्ट स्क्वायर मिल रहा है ना, वो मैंने पहले से ही बना दिया है। सो दिस इज व्हाट द हिंट दैट वी नीड टू रिमाइंड। एंड वो जो फोर है ना, उसको सब्ट्रैक्ट करना है। तो वो फोर है कि नहीं, वो कैसे पता करना है? वो इसका स्क्वायर होगा, बस इसका स्क्वायर हमको पीछे सब्ट्रैक्ट करना है। मैं भी आपको समझ में नहीं भी आया होगा तो आप एक दो और एग्जाम्पल देखो, मैं बता रहा हूँ सब, है ना, दो तीन और एग्जाम्पल करवा रहा हूँ ताकि आपको एग्जैक्ट समझ में आए, है ना। ज्यादा से ज्यादा मैं अगर डीप में जाऊंगा ना तो कभी कभी ऐसा हो जाता है कि माइंड से निकल जाता है, ठीक है। ये हो गया, दूसरे एग्जाम्पल लेते हैं। चलो दूसरे एग्जाम्पल लेते हैं। से सपोज पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू लेट्स से एक्स स्क्वायर माइनस से सिक्स एक्स प्लस सेवन। चलो ये वाला है, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है, एक्स स्क्वायर का एक्स, फिर सिक्स का थ्री, है ना, ये जो है इसका मिडल का मिडल टर्म का हाफ, ठीक है, ले लिया। फिर मैंने बताया था वैसे ही, मिडल टर्म अगर नेगेटिव है, अगर मिडल टर्म नेगेटिव है तो हमको क्या करना है, वो यहाँ पे नेगेटिव लेना है, ठीक है। उसके बाद स्क्वायर, फिर ये सेवन वापस एज इट इज, और इसका स्क्वायर मुझे वापस यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करना है। सेवन थ्री का स्क्वायर क्या होगा, नाइन। सो दैट इज व्हाट द प्रोसीजर, सिंपल है ना, माइनस टू हो गया, बस इतना ही वर्क करना है। वी डोंट नीड टू गो विथ लास्ट टर्म एंड देन ऐड एंड सब्ट्रैक्ट एंड मेक दिस टर्म एज अ परफेक्ट स्क्वायर एंड इसका सिंप्लीफिकेशन करके आंसर लाओ, इतना बड़ा सोचना ही नहीं है। वी जस्ट नीड टू डू व्हाट दिस, एक्स स्क्वायर का एक्स कर दिया, उसका मतलब क्या बोलते हैं, क्यूब स्क्वायर रूट कर दिया, फिर सिक्स का मतलब मिडल टर्म जो वाला, मिडल टर्म वाला कोफिशिएंट उसका हाफ कर दिया, एंड देन आई टेकन डायरेक्टली परफेक्ट स्क्वायर टर्म, और जो भी बचा लास्ट में यहाँ पे सेवन, उसको एज इट इज लिख दिया और इसके स्क्वायर को नेगेटिव में सब्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक है। और एग्जाम्पल ले लेते, चलो पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू से वी हैव एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस थ्री, ठीक है, ऐसा है। चलो एक्स स्क्वायर का एक्स हो गया, फिर 5 का क्या हो गया, 5 का हाफ क्या होता है, जैसे 6 का हाफ 3 हो गया था आगे वाले क्वेश्चन में, इसमें 5 का हाफ क्या, 5 बाई टू, कुछ नहीं है तो ऐसे थोड़ी लिखना है कि 5 का तो हाफ नहीं हो सकता है, तो 5 का हाफ 5 बाई टू लिख सकते हैं ना, हाँ लिख सकते हैं। बाकी सब एज इट इज, 3 का एज इट इज रख दिया और इसको इसके स्क्वायर को यहाँ पे क्या कर दिया, सब्ट्रैक्ट माइनस 25 बाई 4। बस इसको आप सिंप्लीफाई कर लो, यू विल फाइंड योर आंसर विच इज से एक्स माइनस 5 बाई 2 होल स्क्वायर प्लस 4 थ्री 12 माइनस 25 दैट इज माइनस 13 बाई 4। सो बाई दिस वे वी कैन सॉल्व दिस। हाँ कोई बोलेगा सर यहाँ पे अगर कोई ऐसे वाले क्वेश्चन आ गए माइनस 4x स्क्वायर माइनस 10x प्लस से 6 ऐसा कोई क्वेश्चन आ गया तो क्या करें? चलो यहाँ पे मैं 7 ले लेता हूँ, क्योंकि अगर 6 सोचा तो कोई बोलेगा सर 2 कॉमन निकल के थोड़ा सिंप्लीफिकेशन करो ना, चलो 7 ही ले लेता हूँ, कुछ कॉमन ही नहीं आ रहे है ना। अब क्या करना है, अब इसको कैसे सोल्व करना है, इसको कैसे परफेक्ट स्क्वायर बनाना है? तो प्रोसीजर वही है, बस चेक कर क्या करना है, पहले इसका स्क्वायर रूट चलो ले लिया, ठीक है, फिर मिडल टर्म नेगेटिव है तो ये नेगेटिव ले लिया, फिर ये जो है उसका हाफ, चलो उसको हाफ मतलब 2 से डिवाइड कर दिया। एक्स्ट्रा यहां पे जो करने वाली चीज है वो एक्स्ट्रा क्या है, इस चीज को वापस एक्स के जो यहां एक्स का जो कोफिशिएंट है वो एक्स स्क्वायर का नहीं, I'm talking about coefficient of x. यहाँ पे जो x है ना वो ये इसका coefficient जो भी बन रहा था यहाँ पे वही उसी को यहाँ पे वापस एक बार लिख देना है और कुछ नहीं। फिर उसके बाद as it is plus 7 और यहाँ पे इसका ये term वाले का square है ना, ये वाला term का square क्या हो जाएगा, तो 10 का square 100 and नीचे 4 का square 16. So that is what we need to do and last में simplification क्या होगा, 2x minus 10 by 4. 10 by 4 क्या होगा, 5 by 2 whole square प्लस 7 माइनस ये हो जाएगा 25 बाई 4 है ना 16 4 4 जा 24 4 जा एंड एट लास्ट आफ्टर सिंप्लीफिकेशन आई गॉट
7 4 जा 28 माइनस 25 दैट इज 3 बाय 4. वन मोर एग्जांपल फॉर दिस, एक और एग्जांपल ले लेता हूं ताकि ये वाली चीज समझ में आए ज्यादा से ज्यादा. से 3x स्क्वायर माइनस से 7x प्लस 2, ठीक है. सबसे पहले इसका स्क्वायर रूट क्या होगा, रूट 3x, रूट 3x है ना, 3 का स्क्वायर रूट क्या होता है, रूट 3 एंड x का x, ओके. फिर माइनस, फिर मैंने क्या बताया था, यहां पे जो 7 है उसका हाफ लेना है, ठीक है, ले लिया. एंड x का जो भी कोफिशिएंट है उसको एक्स्ट्रा डिवाइड करना है, देन स्क्वायर, देन ये 2 एज इट इज, और इसका स्क्वायर जो है वो यहां पे हमको सबट्रैक्ट करना है, व्हिच इज 7 का स्क्वायर 49, नीचे 2 का स्क्वायर 4 एंड रूट 3 का स्क्वायर 3. चलो ठीक है, तो रूट 3x माइनस 7 बाई 2 रूट 3 होल स्क्वायर प्लस ये हो गया. यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, कुछ भी कैंसिल नहीं हो रहा है ना, 49 बाई 12 कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है. यस, ये 7 7 जा 49 है, वी कैन नॉट कैंसिल. लेट्स एलसीएम, 4 3 जा 12, 12 2 जा 24, सो वी गेट 24 माइनस 49 विच इज से 25 एंड नेगेटिव, वो नेगेटिव है, ठीक है ना. वैसे ये तो सिंप्लीफिकेशन वाले टर्म है, वो तो आपको पता है ही कैसे करने हैं, बराबर. इसको एलसीएम लेके आपको सिंप्लीफाई करके आंसर लाना है. सो दैट इज व्हाट वी नीड टू डू इन दिस मेथड. हाँ, मैंने एक और चीज यहाँ पे एक एग्जांपल और ले लेता हूँ. चलो नेगेटिव अगर कोफिशिएंट रहते हैं तो क्या करें, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट अगर नेगेटिव है तो समझ लो एक क्वेश्चन ऐसा है, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस 7x प्लस 2. तो यही प्रोसीजर आपको अप्लाई करनी है, बस आगे एक्स नेगेटिव साइन कॉमन निकाल लेना है सभी में से, एंड देन अप्लाई सिमिलर प्रोसीजर, है ना. क्योंकि कभी कभी ऐसा भी होता है कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट नेगेटिव आ जाता है, देन वो टाइम पे ये प्रोसीजर डायरेक्टली अप्लाई नहीं होती ना, क्योंकि मैंने प्रोसीजर में क्या बताया था कि इसका स्क्वायर रूट लेना है. अब नेगेटिव का स्क्वायर रूट तो पॉसिबल नहीं है, सो वो टाइम पे स्टूडेंट ऐसा सोचेगा कि सर यहाँ पे आपने जो रूल्स बताए थे वो तो वायलेट हो रहे हैं, वो रूल्स अप्लाई नहीं हो पा रहे. तो बस वो टाइम पे रूल्स अप्लाई करने के लिए पहले नेगेटिव साइन को कॉमन निकाल दो एंड देन अप्लाई रूल्स. अब करो एक्स स्क्वायर का क्या है, तो एक्स, फिर ये मिडिल टर्म 7 है उसका हाफ चलो ले लिया, फिर स्क्वायर, फिर एज इट इज 2 को रख दिया, माइनस 2 एज इट इज रख दिया, और इसके स्क्वायर को नेगेटिव कर दिया, बट 49 बाय 4, है ना. सबको बड़े ब्रैकेट में रखना भाई, ये नेगेटिव तो पूरे में बाहर है, उसके बाद लास्ट में छोड़ सकते हो नेगेटिव को अंदर. तो ये एज इट इज है, और ये हो गया 4 टू जा 8, 8 प्लस 49, 8 एंड 49 कितना होता है 57, से माइनस 57 बाय 4. Now you can give this negative sign to each term. पहले वाले को दे दिया, it will become like this, and दूसरे वाले को दे दिया, so it become like this. So by these way you can easily calculate, you can easily simplify any quadratic term into the perfect square. So student, these are the not one and not two. Definitely video की size ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी नहीं करनी है हमको. रोज इतना ज़्यादा नहीं खा लेना है कि एक दिन में ही बस अपचा हो जाए, मतलब digestion ही ना हो. पहले दिन बस ये मैंने नॉट वन एंड नॉट टू दी है. वेल डेफिनेटली वी हैव मेनी नोट्स लाइक दिस इन फंडामेंटल कंसेप्ट एंड बेसिक फॉर्मूला में. सो मैं ट्राई करूंगा कि तीन चार वीडियो ऐसा बन जाए, जिसमें एक मिनट मैं ट्राई करूंगा कि तीन चार वीडियो ऐसे बन जाए जिसमें आप बस फंडामेंटल कंसेप्ट ही सीखोगे. जैसे 11th में जा रहे हो तो बस फंडामेंटली आपको साउंड रहना है, और आपको ज्यादा से ज्यादा सिंप्लीफिकेशन, मैथमेटिक्स के जो सिंप्लीफिकेशन का स्टेप जो रहता है ना, वो बराबर से आपको पता होना चाहिए. बस वो क्लियर करके ही आप 11th में जा रहे हो, है ना. सो ट्राई करो कि जितने हो सके उतनी बार ये वीडियो देखो अगर समझ में नहीं आ रहे, और अगर पॉसिबल हो रहा है तो ज्यादा से ज्यादा एग्जाम्पल खुद से बनाओ, खुद से सॉल्व करो. और अगर ऐसा मुझे कॉमेंट्स में अगर देते हो कि सर और एग्जाम्पल दो, मुझे और एग्जाम्पल हमको चाहिए इसके, तो मैं और एग्जाम्पल अपलोड कर दूंगा. देन बस इतना ही आज के लिए. चलो थैंक यू वेरी मच दोस्तों, थैंक यू.